हाथ उठाओ एक मिनट। बस बस गोली लगी है। अल्लाह रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये देखें भाई, ये लब्बैक वालों के ऊपर सीधी फायरिंग कर रहे हैं। बिल्कुल हमारे बंदे दर्जनों शहीद कर दिए हैं और 50 के ऊपर लगभग ज़ख्मी हो चुके हैं, जिनको सीधे फायर मारे हैं इन्होंने। और ये देखें शैलिंग कितनी बेदर्दी से हमें मार रहे हैं भाई। और अब तो अवाम को निकलना चाहिए अपने नबी की इज़्ज़त के लिए, नबी के नामूस के लिए। अभी तो निकलना चाहिए। ये देखें कितनी ज़्यादती कर रहे हैं हमारे ऊपर। ये कश्मीर के ऊपर गोलियां मारते तो आज कश्मीर हमारा होना था। ये देखें, ये फ़लस्तीन नहीं है, ये पाकिस्तान है। और हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए पहरा दे रहे हैं और हमारे ऊपर ये इतनी ज़्यादती कर रहे हैं कि सीधे फायर कर रहे हैं हमारे ऊपर।